दिल की आवाज। एक व्यक्ति की उलझन। रमेश नाम का एक व्यक्ति था। उसकी पत्नी उसकी माँ से लड़ाई के बाद वह डिसाइड करती है कि वह अपने घर वालों से अलग रहेगी, पर रमेश अपने परिवार वालों से अलग रहने को तैयार नहीं। उसकी पत्नी बोलती है, तुम्हारे लिए ज्यादा जरूरी मैं हूँ या तुम्हारा परिवार वाले। रमेश सोच में पड़ जाता है, फिर बोलता है, मेरे लिए सबसे ज्यादा जरूरी मैं था। मैं मरा नहीं हूँ, लेकिन मौत से भी बदतर जिंदगी हो गई है। तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हारे लिए घर वालों को छोड़ दूं, और घर वालों को लगता है कि मैं शादी के बाद बदल गया हूँ। समाज वाले कहते हैं कि शादी के बाद लड़की पराई हो जाती है, लेकिन एक लड़का शादी के बाद पराया नहीं बल्कि बुरा हो जाता है। किसको किसको खुश रखे समझ नहीं आता। परिवार वालों को खुश रखने की कोशिश करे तो बीवी रूठ जाती है, और बीवी को खुश करने की कोशिश करो तो परिवार वाले रूठ जाते हैं। बीवी और परिवार के बीच में उलझ कर रह जाता है एक लड़का। सबका खुशी को देखते देखते पता ही नहीं चलता कि आखिरी बार खुद को खुश कब किया था। सबसे बुरा तो तब लगता है जब सबको खुश रखते रखते खुद बुरा बन जाता है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको ये कहानी पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो एक लाइक कर दीजिए, एक कमेंट कर दीजिए, और ऐसे ही कहानी सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों, मिलते हैं आपसे एक नई स्टोरी के साथ। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।